देखिए, अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, साउंड नहीं आ रहा है किसी से बात करते वक़्त, कॉल पे या फिर कोई गाना सुनते वक़्त, तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों का इश्यू होता है। तो देखिए, पहले तो एक छोटी-सी बात कर लेता हूँ, सिंपल सी बेसिक बात कि बहुत से लोग यहाँ पर अपना वॉल्यूम को लो कर देते हैं बिल्कुल और उनको आवाज़ नहीं आती है। तो आपको सिर्फ़ एक बार मेक श्योर कर लेना है, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है? पहले आप इसे मेक श्योर कर लीजिए। यहाँ पर मैं सॉफ्टवेयर की बात करूँगा सबसे पहले। पहले आप देख लीजिए कि आपने कोई रिंगटोन तो ऐसी नहीं लगाई है, साइलेंट रिंगटोन जिससे आपको आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है? अब यहाँ पर हम सॉफ्टवेयर से रिलेटेड बात करेंगे। कभी-कभी बग आ जाता है हमारे फ़ोन में कोई न्यू अपडेट से या फिर हम कुछ गलत एप्लीकेशन या कुछ गलत सेटिंग कर देते हैं, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ से बैक आना है और हमें जनरल में जाना है। यहाँ पर आपको कोई डेटा डिलीट नहीं होगा, एंड में आपको रीसेट में जाना है और ऊपर आप रीसेट सेटिंग देख पाएँगे, आपको ये कर देना है। देखिए, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी और कोई डेटा डिलीट नहीं होगा। ये आप कर दीजिए, मैं नहीं कर रहा हूँ। और हाँ, अगर हार्डवेयर में कोई इशू है तो आपको उसके लिए सर्विस सेंटर जाना पड़ सकता है। देखिए, अगर वो गिरा नहीं होगा, वो कुछ अपने आप ही ख़राब हो गया होगा, तो सर्विस सेंटर वाले आपको फ्री में करके दे देंगे, बशर्ते आपकी वारंटी होना चाहिए, ठीक है? पानी गया होगा तो फिर वो फ्री में नहीं करेंगे, गिरना नहीं चाहिए। अगर आप मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट होना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।